तो अभी हम अनबॉक्स करने वाले हैं एलेक्सा इको डॉट थर्ड जनरेशन। तो अनबॉक्स कर रहे हैं एलेक्सा इको डॉट थर्ड जनरेशन। ये हमने सील काटने की कोशिश की पर नहीं कटी। इस बार जो है सील पूरी तरीके से कट चुकी है। अब हम इसको ओपन करते हैं। तो ओपन करने की कोशिश नाकाम कोशिश। अभी भी इसकी सील नहीं टूटी है। तो अभी हमने फिर से चाकू लेके इसकी सील तोड़ने की कोशिश करी। एंड ये जो सील है ये पूरी तरीके से जो है टूट चुकी है। तो अब इसका डब्बा जो है वो खुल चुका है। और भाई यहाँ पे जो है आपको एलेक्सा का लोगो मिल जाएगा, सॉरी अमेज़ॉन का लोगो मिल जाएगा, जो अमेज़ॉन की हंसी रहती है स्माइल, वो लोगो आपको डिब्बे के ऊपर साइड में मिल जाएगा। ये है एलेक्सा, जिसको अच्छे से फिर बाद में देखते बैठेंगे। ये देख सकते हो भाई, ये है एलेक्सा का इको डॉट थर्ड जनरेशन। अगर आपको फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन देखना है तो आप किसी दूसरे यूट्यूबर से देख लो, क्योंकि मेरे पास वो नहीं है। सिंपल सी बात है। ये है इको डॉट थर्ड जनरेशन। तो इको डॉट थर्ड जनरेशन की ये डॉक्यूमेंटेशन से कुछ बहुत लंबी सी है, ठीक है। और हम अंदर देखते क्या है। तो ये है एलेक्सा का इको डॉट, आने हैं इसके बटन्स। एंड अभी अंदर और देखते हैं डिब्बे के कि क्या आता है भाई। जो आना है जल्दी आ जा। ये है भाई इसकी यूज़र गाइड, मतलब यूज़र मैनुअल, जो कि कुछ ऐसी दिखती है। पूरी वाइट एंड ब्लैक है और एक बीच में फ़ोटो वगैरह यूज़ नहीं करी हुई है। तो एकदम ही आपको जो इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी पूरी। बाकी अभी जो है इसके अंदर जो इसका पावर अडेप्टर है, जो कि 15 वाट का है। 15.2 वाट का इसका पावर अडेप्टर आपको मिलता है इसके अंदर। तो ये बहुत ही जहरीली बात है, मतलब अच्छी बात है। तो अभी मैं आपको इसका एक छोटा सा डेमो देने वाला हूँ। तो अभी देखो। तो 3, 2, 1 और ये देखो। एलेक्सा, पहली फुर्सत में निकल। मगर मुझे फुर्सत ही कहाँ मिलती है। एलेक्सा,